घर में लगाया गया अनार का पौधा इंसान को समृद्ध एवं धनवान बना सकता है। घर के सामने अनार का पौधा लगाने से कर्ज से मुक्ति मिलती है। अनार का पौधा मां लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। अतः अनार की कलम से भोजपत्र पर बनाया गया कोई भी यंत्र बहुत ही जल्दी सिद्ध किया जा सकता है। अनार का पौधा लगाते वक्त ध्यान रहे कि इसे घर के आग्नेय कोण या फिर दक्षिण पश्चिम दिशा में नहीं लगाना चाहिए। साथ ही अनार का ऐसा पौधा ही घर में लगाएं जो फल और फूल दोनों देता है। जिस घर में आंवले के पेड़ के पास सही दिशा में अनार का पौधा भी लगा हो, ऐसे घर में मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों स्थायी रूप से निवास करते हैं।